आवाज कौन सुना हवा ही कराओ जी आवाज आपने। फिर यूं है भी ऊपर जाने के बाद में हवा इतनी दाब को मारा हवा चल नीचे हमेशा ही। हाँ ऊपर हवा को नहीं, ऊपर हवा को नहीं हुआ। हाँ ऊपर रखना चाहिए तो तेल भी तो कोई दिक्कत गर्म भी तो हो रहा हो। ये डीजल डाल को इंजन कोई सेट हो ना डीजल को बड़ो इंजन स्प्रे सप्रे मेरे काम हो जाए सब तो सही है। हां स्प्रे हो जा स्प्रे में तो पंखो ऊपर हो तो ऊपर नीचे कर देंगे यार छोरा यार वो तो काम करे और क्या हो कौन गाऊं यार। अभी तो पापा दिक्कत आएंगे लाइट ज्यादा बढ़ रही है वो क्यों हवा भी नहीं है स्प्रे में कामयाब होना क्यों मां वो पंखो ऊपर तो काम हो ये देंगे मको गियर सिस्टम भी कोनी सीधो बिक्की वाले जो रेस सिस्टम ही सारो गियर सिस्टम भी बटन ही कौन लगाई कोई चल्लू वाली तार भी डवा चल्लू करता ही पंखो चल पड़ा है। यूं तेंगो मौसम बना के इंजन को बाद में जो किल छूटा फिर पंखो चल रहा है। पहला कई देर तक मौसम को बनाया फिर इनको लाइट हटा के सीधे खाली बजा के ट्राई करा खाली तो क्यों पंखो तुम्हारे तो बाज जाएगी थोड़ी दूर बजाएगी इधर खोल अलार्म की चली जी देरी चली जाने तो लारों फिर के पंखो कैड हो गया है तुम्हारे पीछे पंखो ही चल रहा है कोई वो चेन सिस्टम नहीं तो पड़ गयो फिर धक्को मारे पूरा तो रोक्यो नहीं है ना आगे सारे पकड़ियो लारों इंजन बंद करे को नहीं हो अब पंखो धक्का मारे अरे थोड़ा दिख सिटी को डायरेक्ट उन्हें काम करने के उधार मोड़ लगियो और ना क्यों हम तो मार के खाले टावर के मार कर रहे हैं मौसी को ये बंद कर उधार हो रहा है आ गया 30 वाला 30 वाला 250 वाला